ये है नूब का फर्नेंस। तो नूब ने यहाँ पर लावा रख दिया है, तो इसको हम देंगे 5/10। ये है प्रो का फर्नेंस। तो प्रो ने इस बार नूब की तरह सोचा है, तो उसने सीधा फर्नेंस रखा है, तो इसको हम देंगे 3/10। अगर का बिल्ट देखने से पहले अगर आप अंडे खाते हो तो लाइक करो, और चिकन खाते हो तो कमेंट करो। तो ये है हैकर का फर्नेंस। तो इसने काफ़ी बड़ा फर्नेंस बनाया है, तो इसको हम देंगे 9/10।